नमस्ते फ्रेंड्स, मैं मधुलिका वत्सल आप सबका अल्ट्रा कुकरी पे स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, मैं आज आप सबके लिए लेकर आई हूँ वेजिटेबल चाइनीज़ पोटली, जो बहुत ही टेस्टी है। इसे आप पार्टीज़ में एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। 1 कप उबली हुई नूडल्स, 200 ग्राम मैदा, आधा कप बारीक कटी प्याज, कसी हुई गाजर, कटी हुई पत्ता गोभी, कटी हुई बीन्स, शिमला मिर्च, थोड़ा सा तेल, काली मिर्च पाउडर, टमाटो केचप, विनेगर, सोया सॉस और स्वाद के अनुसार नमक। और पोटलीज को डेकोरेट करने के लिए हम प्याज के पत्ते लेंगे। सबसे पहले हम कढ़ाई को गरम करेंगे और इसमें तेल डालेंगे। तेल को अच्छे से गरम होने दें। तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें सभी कटी सब्जियां डालेंगे। पहले प्याज, गाजर, पत्ता गोभी, बीन्स, कैप्सिकम, साथ ही में हम इसमें काली मिर्च पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, टमाटो केचप, विनेगर, सोया सॉस, ये सब डाल के इसे अच्छे से पका लेंगे। हमें इन्हें हाई फ्लेम पर ही पकाना है ताकि सब्जियों में थोड़ा सा क्रंच रहे। अब हम इसमें उबली हुई नूडल्स डालेंगे और इन्हें भी अच्छे से मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारी स्टफिंग तैयार है। गैस को बंद कर देंगे और इसे अच्छे से ठंडा कर लेंगे। स्टफिंग ठंडी हो रही है, तब तक हम इसका आटा गूंद लेते हैं। मैं आटे के लिए यहाँ पे 200 ग्राम मैदा ले रही हूँ। करीब 1 चम्मच इसमें नमक डालें और 1/4 कप के करीब हम यहाँ पे तेल डालेंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स करें। तो तेल डालने के बाद में हमारा आटा कुछ इस तरह का हो जाना चाहिए। ऐसा करने से जो हमारी पोटली है बहुत ही क्रिस्पी बनेंगी। अब हम धीरे धीरे पानी डालेंगे और इसका एक सख्त आटा लगा लेंगे। तो इस तरह से ये आटा बनकर तैयार हो चुका है। इसे करीब 10 मिनट के लिए हम रेस्ट करने के लिए रखेंगे। आटे को रेस्ट करे हुए 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसके छोटे छोटे से बॉल्स बना लेंगे। अब हम इनकी छोटी छोटी सी पूरियां बना लेंगे। इसके बीच में हम तैयार स्टफिंग भरेंगे। और इस तरह से इसे कलेक्ट करेंगे और एक छोटी छोटी सी इसमें प्लीट्स देते जाएंगे, जिससे ऊपर पोटली का लुक ले लें। अब इसकी जो गर्दन है, यहाँ से हम इसको हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि ये यहाँ से पैक हो जाए। ये इस तरह से हमारी ये पोटली तैयार है। इसी तरह से सभी पोटलियाँ तैयार कर लेंगे। तो सभी चाइनीज़ पोटली फ्राई होने के लिए तैयार है। मैंने तेल को पहले से ही गरम कर लिया है। फ्लेम को लो पर सेट किया है और तेल भी हल्का गरम है। अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे।
सभी पोटलियाँ फ्राई होकर तैयार हो चुकी हैं। अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। पोटलियाँ फ्राई होकर तैयार है। अब हम इन्हें थोड़ा सा सजाएंगे। तो उसके लिए मैंने ये हरे प्याज के पत्ते लिए हैं। इन्हें हल्का सा तेल में डिप कर लेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। अब इन फ्राइड पत्तों को हम इन पोटली की गर्दन पे इस तरह से बांध देंगे और एक नॉट लगा देंगे। तो देखिए कितनी खूबसूरत पोटली बनकर तैयार है। और इसी तरह से हम सभी पोटलियों की गर्दन पे ये रिबन बांध देंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया वेज चाइनीज़ पोटली हमारी तैयार हो चुकी है। आप इन्हें पार्टीज़ में ज़रूर बनाएं और अपने एक्सपीरियंस हमें कमेंट बॉक्स में लिख के शेयर करें। फ्रेंड्स, आज हम चाइनीज़ स्टार्टर बनाएंगे जो कि है चाइनीज़ वेज गोल्ड कॉइन, जो बनाने में बहुत ही इजी है। तो देख लेते हैं क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए इसके लिए। ब्रेड स्लाइसिस, तिल, बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटी हुई पत्ता गोभी, उबले हुए मैश किए हुए आलू, शिमला मिर्च, कसी हुई गाजर, फ्रेश धनिया, काली मिर्च पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक, हरी मिर्च कटी हुई, सोया सॉस। इस स्टार्टर को बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर स्टफिंग बनाएंगे। उसके लिए हम सभी चीज़ों को एक बोल में मिक्स कर लेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पे उबले हुए आलू ले रही हूँ। अब बारीक कटे हुए प्याज, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, बारीक कटी हुई पत्ता गोभी, कद्दूकस की हुई गाजर, साथ ही में काली मिर्च पाउडर, नमक, बारीक कटी हरी मिर्च, फ्रेश धनिया, अदरक लहसुन का पेस्ट एंड सोया सॉस। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इस तरह से हमारा ये मसाला बनके तैयार हो गया है। अब हम ब्रेड की स्लाइसेस लेंगे और उसके छोटे छोटे से राउंड्स काटेंगे। फ्रेंड्स, जो ब्रेड की साइड्स बचे हैं इन्हें फेंकिए नहीं, इनसे आप ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। अब हम इन ब्रेड के राउंड्स के ऊपर ये मसाला लगाएंगे। इन्हें अच्छे से लगाएं और अच्छे से प्रेस कर दें। अब हम इन ब्रेड स्लाइसेस के ऊपर तिल लगाएंगे। अब हमारे ये गोल्ड कॉइन्स फ्राई होने के लिए तैयार हैं। तेल को मैंने काफ़ी अच्छे से गर्म कर लिया है, फ्लेम को मीडियम पे सेट किया है। अब इन गोल्ड कॉइन्स को हम फ्राई करेंगे। अब हम इन्हें पलट के दूसरी तरफ से भी फ्राई कर लेंगे। ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे।
इस तरह से हमारे ये चाइनीज़ वेज गोल्ड कॉइन तैयार है। हमारे चाइनीज़ वेज गोल्ड कॉइन तैयार हैं। आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर शेयर कीजिए। आज मैं आपको एक स्नैक रेसिपी दिखाने वाली हूँ। उसका नाम है चीज़ बॉल्स। शुरुआत करते हैं। चीज़ बॉल्स के लिए लगने वाली सामग्री है 5 उबले हुए आलू, ब्रेड क्रम्स, मैदे का बैटर, चीज़ ग्रेट किया हुआ, नमक स्वादानुसार, गरम मसाला 1 टीस्पून, 1 टीस्पून किचन किंग मसाला और 3 हरी मिर्च बारीक कटी हुई, तेल। शुरुआत करते हैं। चीज़ बॉल्स बनाने के लिए सबसे पहले हम ये जो आलू लिए हैं उबले हुए, उसको मैश करेंगे। अब इसमें जाएगा स्वादानुसार नमक, 1 टीस्पून गरम मसाला, 1 टीस्पून किचन किंग मसाला और 2 हरी मिर्च बारीक कटी हुई। इसको अच्छी तरह से मिक्स करके लेना है। पहले हम इसके बॉल्स बना लेते हैं और इस बॉल में हम चीज़ को स्टफ कर लेते हैं। चीज़ अच्छी तरह से स्टफ हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, मैदे के बैटर में उसको डुबो देंगे और बाद में ब्रेड क्रम्स में रोल कर देंगे और फ्राई कर देंगे। अब हम इसे मैदे के बैटर में डुबो देते हैं। उसके बाद ये जाएगा ब्रेड क्रम्ब में, उसको अच्छी तरह से कोट कर देना है। और इस तरह से हम सब चीज़ बॉल्स डीप करके रोल कर देंगे। चीज़ बॉल अच्छी तरह से कोट हो चुके हैं। अब इसे डीप फ्राई कर देते हैं। चीज़ बॉल अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब इसे निकाल लेते हैं। इसी तरह से बाकी के भी हम फ्राई कर लेते हैं।
गर्मा गर्म चीज बॉल तैयार है। आप इसे बनाइए, हमें कमेंट्स में कहिए। आज हम बनाएंगे कॉर्न पकौड़ा। बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो चलिए देख लेते हैं क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए इनके लिए। 1.5 कप स्वीट कॉर्न, आधा कप बारीक कटे हुए प्याज, थोड़े से फ्रेश धनिया, बेसन आधा कप, 1 चम्मच गरम मसाला, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच ही नमक, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और कसी हुई अदरक। सबसे पहले हम स्वीट कॉर्न का 3/4 हिस्सा मिक्सर जार में डालेंगे और इसे पीस लेंगे। अब हम इस पिसे हुए कॉर्न को एक बोल में ट्रांसफर करेंगे। जो हमने कॉर्न के दाने बचाए थे इन्हें भी डाल लेंगे। साथ ही में बारीक कटे हुए प्याज, फ्रेश धनिया, कसी हुई अदरक, बारीक कटी हरी मिर्च, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और बाइंडिंग के लिए हम यहाँ पे इसमें बेसन डालेंगे। इस सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ज़रूरत पड़े तो आप इसमें थोड़ा पानी भी डाल सकते हैं और यदि आपको लगे इसमें ज़रूरत नहीं है तो आप इसमें पानी बिल्कुल ना डालें। हम इसमें 1 या 2 चम्मच पानी डालेंगे और एक गाढ़ा पकौड़े का बैटर तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से हमारे ये पकौड़े का बैटर तैयार है। तेल काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है, फ्लेम को हमने हाई पर ही रखा है। अब हम इसके पकौड़े बना लेंगे। तो रैंडमली इसका शेप दें और इस तरह से आप तेल में डालते जाएं। अब हम इन्हें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। 1 से 2 बार आप इन्हें पलट लें। पकौड़े अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स इसी तरह से हम सारे पकौड़े तल लेंगे। फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी और कुरकुरे कॉर्न पकौड़े बने हैं। फ्रेंड्स इस मानसून में इस कुरकुरे कॉर्न पकौड़े को जरूर ट्राई कीजिए और इसे अपनी फैमिली के साथ में जरूर एंजॉय कीजिए। इसी तरह की आसान रेसिपीज के लिए हमारे चैनल अल्ट्रा कुकरी को जरूर सब्सक्राइब करें।